मैं बता गाइस तो आगरा में टैलेंट की कमी मुझे वैसे तो मैं सच बता रहा हूँ आगरा में टैलेंट की कमी और जो चीज मैं दिखाने जा रहा हूँ ना अगर वो आपने देखी है तो बताना आप कर सकते हो या नहीं कर सकते ठीक है। बोल मीठे बस बोल के हर माल पे जो कम तोल के रे बाबा कम तोल के तुम अपनी हाली जेब भरोगी। बताओ आप कर सकते हो या नहीं कर सकते कमेंट में प्लीज बताना ओके। चलो अगर मिलते हैं